गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मेरे घर पर नई वॉशिंग मशीन आई है। ये पापा बहुत महीनों से मेरे चाचा कह रहे थे तब आई है ये। मेरे पापा को कह रहे थे मेरे चाचा, अब इसको खोलते हैं चलो। अरे रुक रुक, ऐसे नहीं खुलेगी, ऊपर से कर बेटा पहले। तो ये ऊपर से खोला, अब ये अंदर से खोली। इसका अंदर दिखा दूँ, ये धोने वाला अच्छा और ये सुखाने वाला। अच्छा, ये सुखाने वाला है। ये सुखाने वाला है और ये इसके अंदर पाइप है। तो मैं अभी आपको घर में दिखाता हूँ। तो ये इसमें लगेगी और ये इसमें लगेगी। अच्छा, और ये नल वाली है। तो हमने अभी आज ही खोली है। तो एक पाइप और कहाँ है? अभी कुछ करा नहीं हमने। अरे ये भी लगा दी हमने। अब मैं इसको वापस धो रहा हूँ क्योंकि इससे हम कपड़ा कल धोंगे। तो बाय बाय, टाटा, राम राम।